ये देखो भाई, ऐसी तैसी कर होलसेल, अरे होलसेल। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। तो मैं आपका सोचा राइड निकल लिया संडे राइड के लिए। अभी मॉर्निंग के हो रहे हैं 4:25 समथिंग, सॉरी 5:25 समथिंग। और अभी फटाफट से निकलते हैं और मिलते हैं रास्ते में। हाँ तो गाइस, बाइक ऑन करके छोड़ दी थी आपने थोड़ी देर। ये इसके फॉग लाइट का कवर उतारेंगे और उसके बाद फटाफट से निकलते हैं एम्बियंस के लिए। हाँ तो गाइस, हम जो निकल लिए और थोड़ी सी लेट हो रहे हैं। मैं जाऊँगा टाइम तो उठा करूँ, पर लेट क्यों हो जाए समझ में नहीं आती। कोई नहीं, चलो पहुँचते हैं अभी। जैसे ऐसे कट की बात कर रहा था मैं, ऐसा कट आओ ना तो आप ना गोडे भी साथ में मोड़ने, खाली बाइक मत मोड़ो अगर स्पीड में हो तो, जिस तो बाइक का बैलेंस बना रहे। ओ चीता, कौन है नो है? क्या? ये कौन है? ऐसी है, ऐसी है। और ये भी ऐसी है। यो है तेरा भाई है? अरे नहीं ना। फिर ये कौन है यो? हाँ तो गाइस, हम मोलिए निकलने के लिए रेडी। आज अपने साथ है ZX 10R, जो अभी 6 महीना है भाई ने ले, और निंजा 400, Z 900, अप्रीला 400, और भी एक दो बाइक हैं GT। और भाई अभी हम रेडी हो गए, हम लोग निकल लिए और आगे दिखाता हूँ क्या क्या होगा। बाकी आज की वीडियो इंटरेस्टिंग रहेगी। तो अभी फटाफट से निकलते हैं और मिलते हैं रास्ते में। एक दो भाई पीछे रह गए थे तो उनके वेट के लिए अभी हम यहाँ रुके हैं। और देखो कितने सारे गाइस, मतलब सारी सुपर बाइक हैं, एक हमने छोड़ के। बाकी सारी 650 तक तो स्टार्टिंग है इनकी, 650 cc। और अभी सारे यहाँ पर खड़े हो गए। एक जना रह रहा पीछे, उसके वेट में है, वो आ जावे और उसके बाद जल्दी से जल्दी हम निकलते हैं। और इंटरेस्टिंग वीडियो रहेगी, बने रहना वीडियो में, और मिलते हैं। पुत तेरा हेड डाउन कास्टों चंगा भला हसदा सी मोहन कास्टों आ जेड़े दरवाजे विच बोर्ड चक्की खड़े आ मैं चंगी तरह। मतलब जो इन बाइक का लुक है और जो एडजस्ट है, गदर भाई गदर। अभी नहीं, पहुंचने के बाद वहाँ पे सुनाऊँ एडजस्ट। तो हम पहुंच लिए, इन भाई का व्लॉगिंग चालू हो ली कैमरे के साथ। और अपने पास देखो कितनी, ये सारी अपनी ग्रुप की हैं बाइकें, और कितनी हैं भाई, गदर भाई गदर। और बढ़िया है आज की राइड, ऐसी बात नहीं है। और अभी दिखाता हूँ आगे। होलसेल, अरे होलसेल है भाई, होलसेल। मेरा कहाँ है? ये भाई सुन रहे हैं, ये होलसेल है भाई, कोई सा ले जाओ।
बिके हैं भाई, जैकेट 1.5 लाख की, 1-1 लाख के हेलमेट है भाई। देसी ढाबे में और इनमें भाई इतना फर्क है। ज़्यादा फर्क नहीं है। चिप्स भी आ गए हैं? चिप्स भी आ गए हाँ चिप्स भी आ गए भाई, खाली सैंडविच। देखिए देखो ख़त्म हो गया। और अभी देव और आ रहा है, देव और एक भाई और। ये भाई देव की तो बाइक स्टार्ट नहीं हुई थी, ऑन ही नहीं हुई बाइक की, इसलिए तो अभी इसका पिछला टायर देखो, सारी डुबाती है ये। और इसका ज़्यादा है, वो 650 तो ज़्यादा नहीं है इसका। वो तो मिसाइल की तरह गायब हो गई। दुकान से भी भाई बाइक लेकर गया है। BMW नहीं, ओए इसका अगला टायर देख, इसका गैप कितना है इसमें ब्रेक का, है ना? वो 900 है यार। आगे वाले एडजस्टेबल है, एडजस्टेबल ना। हाँ तो वो मैनुअली करने पड़ते हैं या फिर ऑटोमेटिक? मैनुअली की से होते हैं। ये बताए क्या वो एक ही जगह पे सेट करने का। हाँ वो क्रूज कंट्रोल। हाँ ठीक। इसके अंदर क्रूज कंट्रोल हो जाता है, नहीं आता ना ऑटोमेटिकली? गाड़ी में आते ही अगर पेयरिंग में जाना है और डुगाटी है भाई, डुगाटी। इन्होंने किसी ने भी लगा नहीं रखा, सब ओरिजिनल है पर अलग अलग है, पर सब है। अरे इसमें देखिए सबसे बढ़िया वाला ये कार्बन वाला लगा लेते हैं, मतलब वो बढ़िया RMG ये कार्बन। ओए ओ जो टारा घर है, इंजन देखना तो कितना बाहर है भाई, कंफर्टेबल तो है ही। इंटीरियर भी ठीक है इसका। तो ये रही उसके साइड में वो बियर है यार, ये बियर 650 नए वाली, और इसका उच्च हैंडल कर दिया अब तो। कितनी ये क्लासिक आई नहीं आई है अभी, अभी 2 ही हफ्ते हुए इसको। ये देखो भाई ऐसी तैसी कर ज़्यादा लाउड है।